तो गाइस ये मैं हूँ और ये मेरी टंकी है। मैं टंकी पे खड़ा हूँ क्योंकि कुत्ता ने गिर लिया मेरे को। ये फंस गया सीएम। गाइस कैसे भी करके मेरे को इस कुत्ते से बचा लो। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। देखो कुत्ते ने कैसे घेर लिया है मेरे को। में बेहतर यही है कि वक्त रहते इंसान सतर्क होकर अपने जज्बात को काबू में रखकर अपने कदम पीछे हटा ले और अपनी जिंदगी को एक नई दिशा की तरफ मोड़ने की कोशिश करे।